शरीर में होने वाले विभिन्न दर्द का कायरोप्रैक्टिक विधि द्वारा नेचुरल उपचार कराएं एवं तुरंत आराम पाएं। स्लिप डिस्क, सर्वाइकल, पीठ दर्द, कंधों में दर्द, पैरों एवं घुटनों में दर्द, सियाटिका एवं गठियाबाई का सफल इलाज बिना ऑपरेशन, बिना इंजेक्शन, बिना चीरफाड़ कायरोप्रैक्टिक विधि द्वारा। हमारे यहाँ कायरोप्रैक्टिक विधि द्वारा 5000 से भी अधिक मरीजों का इलाज किया जा चुका है। अपॉइंटमेंट बुक करने हेतु नीचे दिए गए नंबर पे संपर्क करें। डॉक्टर मनीष यादव, राजश्री आयुर्वेदा, अशोक नगर, कानपुर।